एक लड़का और उसका पालतू कुत्ता एक दिन जंगल में घूमने गए। सूरज चमक रहा था, पेड़ों से रोशनी छन कर आ रही थी। लड़का खुश था और उसका कुत्ता भी इधर उधर दौड़ रहा था। अचानक वे रास्ता भटक गए। लड़का घबरा गया, पर कुत्ता उसकी हिम्मत बना रहा। कुत्ते ने अपनी सूंघने की शक्ति से रास्ता ढूंढ निकाला। कुछ समय बाद वे सुरक्षित गांव लौट आए। लड़के ने कुत्ते को गले लगाया और उसे धन्यवाद कहा। उस दिन के बाद दोनों की दोस्ती और भी गहरी हो गई। जंगल की यह सैर उनके जीवन की खास याद बन गई।